जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हो आप लोग? आशा है कि आप लोग अच्छे होंगे। आप लोग ऐसे ही प्यार दुलार में अपना देते रहिए। जो कि आप लोग जान सकते हैं, आज हमने रखी है बोट स्मार्ट वॉच की घड़ी। जो इसमें कमेंट में जिसका सबसे ज़्यादा कमेंट रहेगा उसको हम देंगे स्मार्ट वॉच की घड़ी, वो भी बोट कंपनी का ओरिजिनल। मैं डायरेक्ट पार्सल करा दूँगा। जिसका सबसे ज़्यादा कमेंट